चलिए फिर दिखाते हैं आज आपको कि पीपीएफ कार की हैंडल के अंदर किस तरह से लगाई जाती है। इस तरीके से अब देखो आप इसको मारना, ये इम्पॉर्टेंट पार्ट है, बिकॉज इसका ग्लू जो है अंदर इसकी साइड से लूज़ हो जाता है तो आराम से चिपक जाता है ये। इतना ही ट्रिक था इसका चिपकाने का। इसको थोड़ा सा उसके ऊपर मारना होता है, उसका ग्लू जो है वो लूज़ हो जाता है तो चिपक जाता है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस।